कांग्रेस ने एनसीपी के एक दिन के अल्टीमेटम को खारिज करते हुए 125 सीट से ज्यादा देने से साफ इनकार कर दिया है। साथ ही यह भी कह दिया है कि इससे ज्यादा की उम्मीद है तो कांग्रेस अकेले चुनाव लड़ेगी। पंद्रह साल से गलबहियां डाले कांग्रेस एनसीपी में टूट का खतरा बढ़ गया। कांग्रेस ने एनसीपी के अल्टीमेटम का करारा जवाब दिया है। 10 जनपद ने एनसीपी को दो टूक जवाब थमाते हुए ज्यादा से ज्यादा 125 सीटें देने का एक तरफा फैसला कर लिया। साथ ही फरमान भी सुना दिया कि अगर एनसीपी को कांग्रेस का प्रस्ताव मंजूर नहीं है तो कांग्रेस महाराष्ट्र में अकेले चुनाव लड़ेगी। इससे पहले आक्रामक एनसीपी ने कांग्रेस को सीटों पर फैसला करने के लिए एक दिन का वक्त दिया था। एनसीपी बराबरी के साथ 144 सीटों पर चुनाव लड़ने की जिद पर अड़ी हुई है, लेकिन कांग्रेस पहले की तरह उसे 124 सीटें देने को तैयार है, जिसे एनसीपी ने खारिज कर दिया है। जहाँ तक सीटों का सवाल है, सीटों का बंटवारा जो कांग्रेस के ओर से जो प्रस्ताव आया है वो हमें मंजूर नहीं है। कितना प्रस्ताव है? उनका प्रस्ताव 124 सीटों का कुछ हमको मिला है, उसमें हमें मंजूरी नहीं है क्योंकि इतनी सीटें हमारे पास पहले भी थी। आपकी मांग क्या है सर? हमारी मांग है कि आधी आधी सीटें हो। दरअसल लोकसभा चुनावों में महाराष्ट्र में एनसीपी को कांग्रेस से ज्यादा सीटें मिली हैं, जिसकी वजह से एनसीपी अब पुराने फॉर्मूले को नकार रही है। एनसीपी के मुताबिक 2004 के चुनाव में उसके खाते में 124 सीटें आई थी, लेकिन 2009 के चुनाव में उसे सिर्फ 114 सीटें ही मिली थीं। लेकिन नए चुनावी समीकरण में उसे ज्यादा सीटें मिलनी चाहिए। लेकिन कांग्रेस का तर्क है कि लोकसभा चुनाव के नतीजों के आधार पर विधानसभा चुनाव के टिकटों का फैसला नहीं हो सकता, लिहाजा एनसीपी को ज्यादा से ज्यादा 125 सीट पर संतोष करना चाहिए। में ये बात स्पष्ट है कि एनसीपी की तरफ से जिस तरीके से कुछ प्रतिक्रिया आ रही है, जो कुछ सीटों के आधार पे वो अड़े हुए हैं, तो वो अगर ऐसे ही उनका रवैया रहा, इसी तरीके से वो अड़े रहे तो बात नहीं बनेगी, फिर हमें अकेला जाना पड़ेगा। बहरहाल कांग्रेस आलाकमान के दो टूक फैसले के बाद अटकलों पर विराम लग गया है। अब एनसीपी को अगर गठबंधन में रहना है तो कांग्रेस के प्रस्ताव को स्वीकार करना होगा। ऐसा नहीं करने पर पुरानी दोस्ती का टूटना तय है। कुमार विक्रांत सिंह के साथ आज तक ब्यूरो।